जय माता दी फ्रेंड्स, मिनका किचन में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं काबली चना। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने काबली चना बॉयल कर लिया है 4 सीटी लगा के। इसमें हल्का सा नमक लगा के हमने इसको अच्छे से बॉयल कर लिया है। हमने 2 प्याज स्लाइस कट कर लिया है। हम मसाला रेडी करेंगे। यहाँ पे हमने 2 से 3 प्याज कट कर लिया है, थोड़ा सा लहसुन ले लिया है, अदरक ले लिया है, 8 से 9 क्लियर लहसुन बैठा दिया है और तेल गर्म हो जाने पर फ्रेंड्स हम इसमें मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, काबली चना बहुत होता है खाने में, इस तरह से बनाइए। फ्रेंड्स, तेल गर्म हो गया, पेपर